बड़ी से बड़ी चुनौती हल हो सकती है अगर आप उस काम को आत्मविश्वास के साथ करते हो। एक ऐसी ही कहानी आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए। इसमें आत्मविश्वास के चलते एक छोटे से लड़के ने एक बहुत बड़ी चुनौती को हासिल किया। कैसे किया ये हम आगे सुनेंगे। एक बहुत बड़े पहाड़ के नीचे एक छोटा सा गांव बसा था। वहां एक लड़का रहता था जिसका नाम अर्जुन था। वहां के लोग उस बड़े से पहाड़ को देखकर हमेशा ये सोचते कि शायद इस पर चढ़ना किसी के बस में ही नहीं होगा। सब लोग उस पहाड़ को देखकर बड़ा हैरान होते थे क्योंकि वो इतना विशाल था कि लोग सोचते शायद इस पर चढ़ना असंभव है। और वो ऐसा इसलिए सोचते थे क्योंकि आज तक किसी ने कभी कोशिश ही नहीं की थी। पर अर्जुन अलग था। अपने घर के आंगन में बैठकर वो हमेशा उस पहाड़ को निहारा करता और हमेशा लोगों से कहता, मैं एक दिन इस पहाड़ पर जरूर चढ़ूंगा। उसकी ये बात सुनकर लोग उस पर हंसते कि तुम कैसे चढ़ोगे, तुम तो इतने छोटे से हो और पहाड़ देखो कितना बड़ा है, तुम्हारे बस की बात नहीं है ये। बस फिर क्या था, अर्जुन ने उनकी बातों को दिल से लगा लिया। बहुत मेहनत की, बहुत तैयारी की, अपने शरीर को इतना मजबूत बनाया कि हवाएं उसे हिला न सके। फिर आखिरकार वो दिन आया जिस दिन अर्जुन पहाड़ के नीचे खड़ा था उस पर चढ़ाई शुरू करने के लिए। पर अब चढ़ाई जरूरत से ज्यादा मुश्किल लगने लगी थी। वो जितनी बार आगे बढ़ने की सोचता उतनी बार सोचता कि मुझे हार मान लेनी चाहिए। और जितनी बार भी उस पर ये संदेह हावी होता कि उसे हार मान लेनी चाहिए, वो याद करता कि उसने स्टार्ट क्यों किया था। कई दिनों के संघर्ष के बाद वो शिखर पर पहुंच गया। वहां से उसने दुनिया का जो नजारा देखा वो इतना सुंदर था कि वो एक पल के लिए अपनी सारी मुसीबतें भूल गया। अब यहाँ आके उसने ये साबित कर दिया कि ये सिर्फ एक चुनौती थी जो एक साहसी के पहले कदम का इंतजार कर रही थी। जब अर्जुन अपने गांव वापस लौटा तो जो नजरें उसका हमेशा मजाक उड़ाया करती थी आज उसे सम्मान से देख रही थी। अर्जुन मुस्कुराया और बोला, इस पहाड़ से बड़ी सिर्फ एक ही चीज है और वो है आपके मन का विश्वास। तो आप जब भी ऐसा कोई काम करने जाओ जो आपको नामुमकिन सा लगे तो आप उस पर ध्यान मत दो, सिर्फ अपना सफर शुरू करो, क्योंकि सफर एक कदम से शुरू होता है। शिखर पर मत देखो, सिर्फ अपने अगले कदम पर ध्यान दो, क्योंकि वो बेहतर होगा तो आपका सफर हमेशा के लिए अच्छा होगा।